केम छो मजा छो केम छो ये क्या केम छो आज के में यार तुम्हारा? अरे ढोकला खा के आए हो क्या? ढोकला ने फाफड़ा ने जलेबी खाए ने तो एकदम सरस था। तेरी क्या बोल रहा है? अरे ये इसलिए हो रहा है क्योंकि ये गुजरात की हवा है। ये ढोकला फाफड़ा ने जलेबी खाई ने तोड़ी नाके ने फोड़ी नाके ने अने बोको करी नाको। तो ये करने के लिए थ्री नाइसमैन आ रहे हैं गुजरात में, अहमदाबाद में 3 अप्रैल को। हमारा एक लाइव सेमिनार है जहाँ पर आप रूबरू हो सकते हैं। मणि ने गला भेंट करी जो है नहीं जरा ज़्यादा हो रहा है नहीं अनाप शनाप मत बोल दे, मैं पता चला। मतलब गले मिलेंगे यार, दोस्त है, दिल दोस्ती और होम्योपैथी पूरी तरह निभाएंगे। तो एचएचएफ के स्टाइल में, मतलब अगर आप एचएचएफ का अगर सेमिनार कभी अटेंड किए हो तो मतलब हमारी अगर मिसेस आती है कि भैया चलो सेमिनार ख़त्म हो गया, तो चलो बोलने के बाद में 1 घंटा जाता है सबके गले मिलने में। हाँ वो कर लो पहले जो कर रहे हो, लगा गले में गले लगा लो। तो वो करते करते 1 घंटा चला जाता था कि सबके गले मिल के निकलने तक। तो वही वाइब्स 3 साल पहले वाली, 2 साल पहले वाली इस सेमिनार में करेंगे। बिल्कुल 3 अप्रैल संडे अहमदाबाद। डॉक्टर कृणाल और डॉक्टर मन्नान ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। उनका नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो लीजिए, वहाँ पर कॉल कीजिए, फटाफट रजिस्टर करिए, धमाल करेंगे, आयश करेंगे। बहुत सारे लोग यही पूछते रहते हैं सर वो डिटेल किसको कॉल करना। अरे भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे दिया होता है। अगर आप पहली बार यूट्यूब पे आए हैं तो यूट्यूब ऊपर चल रहा है, उसके नीचे राइट साइड में क्लिक करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा डिटेल्स आपको बुक्स का, एचएचएफ के जो कॉन्टैक्ट्स हैं, टेलीग्राम ग्रुप जो एकेडमिक एक्टिविटी फ्री में चल रही है उसका, सारी चीज़ों का डिटेल आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आज होली का दिन है और आज जैसे आप देख रहे हैं कि कैसे कलरफुल सब रंगारंग कार्यक्रम करके यहाँ पर बैठे हैं थ्री नाइसमैन। नीला गुलाबी इतना बड़ा टीका लगाया है इसने कि मैं बोला अरे जितना सर नहीं उससे तो बड़ा टीका कर दिया तू। तो ये होली है, होली का उत्सव है और होली के उत्सव में थ्री नाइसमैन ने कहा कि चलो कुछ थोड़ी सी पढ़ाई भी हो, अपने फैंस को मिले, अपने दोस्तों से मिले, होम्योपैथी की थोड़ी चर्चा करें, दिल की बात हो, मन की बात नहीं, दिल की बात है, दिल की बात करते हैं। और अगर होली है तो होली का ये सबको कहना होता है कि बुरा ना मानो होली है ना, बुरा ना मानो होली है। अब आज हम ऐसी रेमेडी पे बात करेंगे जो कभी बुरा नहीं मानती, और अगर बुरा मानती भी है तो दिखाती नहीं क्योंकि हर एक इंसान की एक इंतहा होती है ना, इंतहा होती। तो वो इंतहा में जब वो अपने बिल्कुल पीक पर पहुंच जाता है, रिएक्शन जब आना चाहिए उस वक्त में उसका अडेप्टेशन कुछ ऐसा होता है कि वो दिखाता नहीं है और चीज़ों को होते रहने देता है। तो ये नेचर लव वाली रेमेडी है क्योंकि आप ये रंगों के साथ खेलते हैं और ये जो नेचर का रंगों का खेल है वैसे ही हम रंगों में रंग जाने की कोशिश होती है इस त्यौहार में, और ऐसे ही रंगों में हर एक रंग में रंग जाने वाली रेमेडी है कार्सिनोसिन। बिल्कुल, तो आज हम बात करेंगे कार्सिनोसिन पे। ये कार्सिनोसिन रेमेडी अब तक ऐसा था कि भैया कैंसर की हिस्ट्री देखो
कैंसर हुआ है आपको, पहले आपके घर में किसी को कैंसर हुआ है तो फिर उसको कार्सिनोसिन देके शुरू करो। तो जैसे डॉक्टर फ्यूबिस्टर ने डिस्कवर किया था कि कुछ बच्चे थे हॉस्पिटल्स में, तो उनको कैफ्यूले स्पॉट्स थे, कॉफ़ी जैसे स्पॉट्स थे, और ब्लू स्क्लेरा हुआ करता था उनका, बॉडी पे मोल्स है बॉडी तो पे देते मोल्स थे। है। तो इस तरीके के कुछ इंडिकेशंस उन्होंने डिसाइड किए, उसके हिसाब से उन्होंने कार्सिनोसिन देना चालू किया। वेरी गुड। लेकिन आज कार्सिनोसिन को ऐसे स्तर पे जानने की कोशिश करेंगे कि कैफ्यूले स्पॉट हो चाहे ना हो, ब्लू स्क्लेरा हो चाहे ना हो, कैंसर हिस्ट्री फैमिली हो में कैंसर की हिस्ट्री हो ना हो, चाहे ना हो, फिर भी आसान है कार्सिनोसिन को पकड़ना। ठीक है और ना? बहुत आसान है कार्सिनोसिन, बहुत आसान है, क्योंकि ये जो कार्सिनोसिन के पेशेंट होते हैं ना, वो बहुत ही अलग होते हैं, बहुत ही यूनिक होते हैं और आसानी से पकड़ में आ सकता है अगर आप प्रॉपरली फोकस करो तो। जैसे योगेश ने बोला बुरा ना मानो होली है, तो ये पेशेंट ऐसे है ना जो हमेशा सब वो चाहते हैं कि लोग उनसे हमेशा उनको अपने गुड बुक में रखे, उनका इम्प्रेशन हमेशा अच्छा हो, कोई चीज़ बुरी ना हो, कोई उनके बारे में बुरा ना माने और वो भी किसी का बुरा ना माने, ऐसा हमेशा सोचते तो हैं। जैसे हम लोग अक्सर शुरुआत करते हैं कि पेशेंट एक ऊर्जा लेकर के आपके सामने आता है, एक एनर्जी लेकर के आपके सामने आता है, तो आपके दिल से और आपके सबकॉन्शियस से क्या निकलता है, वो क्या निकलता है हम बताते हैं। बिल्कुल। अगर एक बच्चा कार्सिनोसिन का आपके सामने आके बैठेगा तो आपके मन में निकलेगा यार बच्चा हो तो ऐसा, बच्चा हो, मेरा बच्चा ऐसा क्यों नहीं है। और स्पेशली या तो ऐसे पेरेंट्स का, जैसे मेरा बच्चा जो है वो शरारती है, बहुत बहुत मतलब एनर्जी है उसके अंदर, और बहुत मतलब लकेसिस टाइप है थोड़ा सा, तो कभी कभी ओवर द टॉप जब चीज़ें होती है, अरे यार शांत हो जाए ना, तब उस वक्त लेकिन अगर आपका बच्चा ट्यूबरकुलिनम टाइप है, ये फेंका वो फेंका, ताम धूम धड़ाम चल रहा है अगर उसका, तो अगर आप डॉक्टर बन के बैठे हुए हो क्लिनिक में और आपके सामने कार्सिनोसिन का बच्चा आएगा तो देख के लगेगा अरे यार ऐसा बच्चा होना चाहिए। नहीं, बच्चा ही नहीं, मतलब आप किसी के घर में जाते हो ना और वहाँ पे शांति से कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है, आपको हाय हेलो बोलता है, आपको पानी ला के देता है, नमस्ते अंकल, नमस्ते करता है, पैर छू लो अंकल, हाँ, और उसके मॉम डैड भर भर के उसकी तारीफ़ करते हैं, उसकी ट्रॉफियाँ दिखाते हैं बहुत सारी, उसके अवार्ड्स दिखाते हैं, और वो कैसे बैडमिंटन में फर्स्ट आता है, क्लास में फर्स्ट आता है, खुद से सुबह 5 बजे उठ के पढ़ाई करता है, तो ये सारी चीज़ें उसके पेरेंट्स बताएंगे और आपको ये फीलिंग आएगी ये बच्चा अपना बच्चा क्यों नहीं है ऐसा। नहीं मतलब आप जब बच्चे थे, मतलब अभी तो आप बाप बन गए, लेकिन आप जब बच्चे थे तो जिन बच्चों पे आपको गुस्सा आता था कि आपके माँ बाप बताते थे देखो उसको देखो सुबह 5 बजे उठता है और पढ़ाई करता है और तुम 9 बजे तक सोए रहते हो, उठाने के लिए लात मारना पड़ता तब उठते हो, वो उसको देखो जरा, उससे कुछ सीखो। तो जिस पे आपको गुस्सा होता था कि अरे और ये ऐसे क्यों काहे 5 बजे उठता है बे, साला मेरा जीना हराम कर रखा है। तो ऐसे बच्चे वो देखो उसके 97 मिले हैं, बोला अरे यार 97 तो बुखार नहीं आता मेरे को, इसको मार्क निकल आते हैं इतने। तो ये तो बच्चे की बात हो गई। अगर कोई स्त्री आपके सामने आती है तो क्या लगता है? तो क्या लगता है, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ ऐसी नहीं, ये कार्सिनोसिन की बात ही ऐसी है कि अगर कोई समझो ओल्ड लेडी है आपके एज अ पेशेंट आती है ना, स्त्री ही क्यों, मतलब पुरुष भी हो सकता है ऐसा, तो सिर्फ आपको ना हमेशा लगता है कि ना ये लोग, जैसे कोई आदमी है तो लगता है ये अपना दोस्त होना चाहिए यार, ये अपना भाई होना चाहिए, ये मेरी माँ ऐसी क्यों नहीं है, मेरा बेटा ऐसा क्यों नहीं है, या कोई अगर आपने शादी नहीं किसी ने की तो अगर आप एक सेशन सुनेंगे तो आपको हमें ज़रूर लगेगा कि आप कोई लड़की जो ढूंढ रहे हैं आपके लिए, तो आप चाहेंगे कि कार्सिनोसिन होनी चाहिए। तो हमारे राव सर थे, उनको पर्सनालिटी की इतनी अच्छी महक थी, मतलब सूंघ सकते थे वो तुरंत, तो कपलिंग किया करते थे। हाँ, ये मतलब पल्साटिला को लाइकोपोडियम चाहिए, इग्नेशिया को सेंसिटिव रेमेडी कोई चाहिए, कार्सिनोसिन टाइप चाहिए जो इग्नेशिया को समझ सके। तो जो कपलिंग करते थे ना, तो सुन करके लगता था अरे यार हाँ ऐसा होना चाहिए था। और शादी के पहले शायद अगर हम लोग होम्योपैथी को अच्छे से सीरियसली ले रहे होते तो अच्छा कपल बन सकता था। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये हो गई बाकी की बातें, अभी बात करते पढ़ाई की। सबसे इम्पोर्टेंट, अभी तक पढ़ाई की बात चल रही थी नहीं तो अभी इसमें सबसे मेन चीज़ की कार्सिनोसिन की शुरुआत कहाँ से होती है। हाँ
कार्सिनोसिन बनता कहाँ से है? एक अक्सर हम लोग IPR की बात करते हैं, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की बात करते हैं, ऐसे इन्वायरमेंट की बात करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कई बार ऐसा होता है ना कि इन्वायरमेंट कई बार अपराध को जन्म देता है। इन्वायरमेंट है, बच्चा अपराधी नहीं है, लेकिन इन्वायरमेंट हालात ऐसे बन जाते हैं चारों तरफ से, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियोस में भी बताया कि किस तरीके से इन्वायरमेंट चेंज होता है, तब वायरस और बैक्टीरिया एक्टिवेट होते हैं। के पहले वो सो रहे होते हैं। वायरस और बैक्टीरिया की गलती नहीं है, इन्वायरमेंट जब चेंज होता है तो वायरस और कुछ पर्टिकुलर टाइप ऑफ वायरस बैक्टीरिया एक्टिव हो जाते हैं। इसी तरीके से जब हमारे घर का, हमारे चारों तरफ का माहौल जब बहुत ही डोमिनेटिंग होता है, बहुत ही ऑप्रेसिव होता है, एलिमेंट्स फ्रॉम डोमिनेशन, और एक चीज़ और होती है डोमिनेशन, मतलब स्पेशली कार्सिनोसिन में आपको मेजॉरिटी ऑफ केसेस में कहीं ना कहीं डोमिनेशन मिलेगा, या तो उसके हस्बैंड का हो सकता है। अब डोमिनेशन की बात करते हैं तो मोस्टली मेल फिगर जो है वो डोमिनेटिंग माना गया है, और ऐसा होता भी है। तो डोमिनेशन मेल से आएगा, वो उसका ब्रदर भी हो सकता है, वो उसका पापा भी हो सकता है, उसका हस्बैंड, और वो उसकी सास भी हो सकती है। नहीं, फीमेल से भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर पापा से होता है ज़्यादातर। और है ना, ये जो कार्सिनोसिन का डोमिनेशन है ना, वो पेशेंट जो है ना वो खुद को डोमिनेट करके लेता है। क्योंकि अभी रिसेंट का ही एक एग्जांपल बताता हूँ। मेरी असिस्टेंट है क्लिनिक में, जो कि इतनी रिस्पॉन्सिबल है, इतनी माइल्ड है, खुद इग्निशिया है। रिसेप्शनिस्ट अगर आपके क्लिनिक में हो तो इग्नेशिया कार्सिनोसिन रखिएगा। यस, तो वो खुद इग्निशिया टाइप है, बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी से काम करती है। तो वो है ना, अपने उसका बेटा बहुत बीमार पड़ता था, बार बार बीमार पड़ता था, तो वो लेके आई बेटे को। तो उसने उसका जो डिस्क्रिप्शन दिया कि सर ये ना खुद से पढ़ाई करता है, कभी कोई जिद नहीं करता, कोई चीज़ मांगेगा नहीं, हर चीज़ शेयर करता है, सिर्फ एक बार बोलना पड़ता है पढ़ने के लिए। तो देखा कि सारा कार्सिनोसिन का ड्रग पिक्चर, पूरा कार्सिनोसिन दिया, बहुत बढ़िया तरीके से ठीक हो गया। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आया, मैंने उसको पूछा असिस्टेंट को कि आपके उसके हस्बैंड भी एकदम शांत, माइल्ड, एकदम कुछ ज़्यादा बोलते नहीं है, कुछ नहीं। तो उन्होंने बोला सर मेरे हस्बैंड भी ऐसे ही है, कुछ बोलते नहीं है, कुछ नहीं है, हमारा कभी झगड़ा ही नहीं होता है। तो मैंने बोला फिर ये बच्चा कार्सिनोसिन कैसे बन गया? तो बाद में ना, तो पहले मैंने इतना कभी ऑब्जर्व नहीं किया था उस असिस्टेंट को, लेकिन उसके बाद जब बच्चा ठीक होने के बाद जब हमारी OPD ख़त्म होती थी ना, तो एंड में क्या होता था, इसने बच्चे को बोल के रखा था कि एंड में मुझे कॉल करो, तो पॉसिबल होगा तो उसके हस्बैंड या कोई भी घर में उसको पिकअप करने के लिए आते क्लिनिक से, तो ये बच्चा कॉल करेगा। तो जब मैंने बात सुनी ना इसकी, तो बच्चे की तरह, मतलब दुनिया के लिए इग्निश है, लेकिन बच्चे को कैसा था ना, तो एक इनडायरेक्ट डोमिनेशन हो रहा था। कैसे? वो बात ऐसे करेगी, हाँ क्या हुआ, 3 बार मैंने कॉल किया, तुमने कॉल नहीं उठाया, मतलब क्या कर रहे थे? तो कॉल करना चाहिए ना फिर से, ऐसा नहीं चलता है ना, कॉल करना चाहिए ना फिर से। अच्छा तो क्या किया, वो पढ़ाई का क्या हुआ, वो पेपर सॉल्व किया होमवर्क वाला, कितना मार्क्स आया उसमें? हाँ तो 2 मार्क्स छूट गया ना, तो तुमको समझ में आया क्यों छूट गया? तुमको समझ में आया? हाँ, अभी याद रखो, अगली बार सेम मिस्टेक नहीं होना चाहिए ना, सेम मिस्टेक नहीं होना चाहिए अगली बार, समझ में आया तुमको? हाँ इस तरीके से ना कंटिन्यू चल रहा था। मैं सोच रहा था कि अरे 2 मार्क्स छूट गए, तो वो इनडायरेक्टली, बहुत प्यार से इनडायरेक्टली डोमिनेट कर रही थी उसको। तो और ये हमेशा चलता है। नहीं, कैसा है ना, ये हम सबके साथ हुआ है कि 2 मार्क हमको 2 मार्क मिलते थे, छूटते नहीं थे। 2 मार्क मिलते थे कि अरे 2 ही मार्क मिले, बोलो 2 तो मिले 2 तो मिले यार, उतना तो पढ़ाई किया। तो हम ऐसे बेशरम थे जिनको वो शर्म नहीं लगती थी कि भैया 18 मार्क मिले नहीं, 2 तो मिले। हम 2 में खुश रहते थे, 2 में हमको पूरा जहान लगता था। और कुछ बच्चे, ये कार्सिनोसिन ऐसा होता है कि माँ ने बस कह दिए कि 2 मार्क कैसे छूट गए, पता चला तुमको कहाँ गए, अगली टाइम नहीं जानी चाहिए, बस इतना बोल दिया तो वो पूरा जान लगा देगा अगली टाइम 2 मार्क भी ना जाए। yes. और 2 मार्क जाए तो भी वो नहीं यार कैसे चले गए। अगर किसी ने उसको कुछ बोल दिया, रिप्रिमांड किया, रिप्रोच किया कि अरे
तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, और वो बहुत सेंसिटिविटी के साथ करते हैं सामने वाले जो है ना, तो ये बंदे को भी लगता है कि ये मैंने बहुत बड़ा कुछ तो गलती किया है। और कार्सिनोसिन नहीं चाहता, कार्सिनोसिन हमेशा चाहता है कि बाकी के लोगों के गुड बुक में रहे, सबका ओपिनियन मेरे बारे में अच्छा रहे। अगर किसी का ओपिनियन खराब हो रहा है तो उसको वो सहन नहीं होता है, सहन नहीं होता है, या तो फिर उसको अच्छा करने के लिए जी जान लगा देता है। और एक बात होती है ना, क्या होता है, कार्सिनोसिन अपने एनवायरनमेंट से ऑब्जर्व करता है। एक पेशेंट था जिसके डैडी बहुत ही अच्छे पेरेंट्स, लेकिन होता क्या है ना, वो खुद एक एग्जाम्पल सेट करते हैं और सटल वे में डोमिनेशन होता है। तो उसमें क्या हुआ मालूम है, वो डैड बोलते हैं सर हम तो पूरा फ्रीडम देते हैं, मतलब कुछ भी करो लेकिन ऑनेस्टली करो, सिंसियरली करो। तो सर मैंने क्या किया ना, सर मेरा एक फ्रेंड है, बहुत ही बड़ा लॉयर है, और सर एक मेरा फ्रेंड है, बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन है। तो मैं क्या करता हूँ ना, वो जब आते हैं ना घर में, तो मैं उनको बोलता हूँ, बेटे को बोलता हूँ ज़रा उनसे बात करो, ज़रा देखो, उनसे सीखो ज़रा, मतलब इतने बड़े लॉयर बने हैं, इतने बड़े बिजनेसमैन बने, देन यू शुड टेक समथिंग फ्रॉम देम, यू शुड लर्न समथिंग फ्रॉम देम। तो उनको मैं बैठने को देता हूँ, और मेरा बेटा मतलब वो लोग घंटों बात करते हैं। और उसके बाद मेरे बेटे ने बताया कि सर वो लॉयर जो अंकल है ना, वो सुबह इतना जल्दी उठते हैं ऐसा। तो सर मेरे बेटे ने भी ना वैसे ही, मतलब आई वॉन्ट माई चाइल्ड टू लर्न फ्रॉम दिस पीपल, दिस ग्रेट पीपल। तो मैंने बोला कि ये ना आप अच्छा करना चाहते हो, लेकिन एक चीज़ याद रखो, नेचर में ना सारी चीज़ बैलेंस होनी चाहिए। बहुत अच्छापन भी अच्छा नहीं है। अगर आप कोई भी चीज़ एक्सेस में करते हो, इट विल टेक यू टू अ डिजीज स्टेट। एग्जैक्टली। अभी बीमार पड़ोगे। कलयुग में रह रहे हो, कृष्ण भगवान ने कह दिया है कि भैया बहुत अच्छा बनना भी सही नहीं है। कृष्ण भगवान ने बोला है कि जैसी प्रजा वैसा राजा, नहीं, जैसा देश वैसा भेष करना पड़ेगा। तो ना बहुत ज़्यादा अच्छा बनना, ना बहुत ज़्यादा बुरा बनना, संतुलन में रहना। होता क्या है ना, उनको ना उनके सामने एग्जाम्पल सेट किया। और आजकल मैं जब देखता हूँ ना, ये न्यूज़ चैनल, टीवी चैनल पे ना जो आते हैं ना, कुछ क्विज शोज आते हैं बच्चों के लिए, खास करके टैलेंट हंट वाले होते हैं ना, जिसमें बच्चे जो है ना, मतलब कम एज में उनसे बहुत ज़्यादा उनको पढ़ाने की कोशिश करते हैं। जैसे एक कार्सिनोसिन बच्चा है, उसकी माँ प्राउडली बोलती है, सर मेरी ये जो मेरा छोटा बच्चा है ना, वो मेरी सिस्टर की ना बेटी है, जो कि 10th में है, ये 7th में है, ये उसको 10th का मैथ्स पढ़ाता है। वो उसको प्राउड फील हो रहा है। मैंने बोला अरे बाप रे, ये है प्रिकॉसिटी, इसको बोलते प्रिकॉसिटी। और क्यों आ रहा है, मतलब उम्र के पहले सबसे बड़ा इसमें जो पैथोलॉजिकल फैक्टर है वो पेरेंट्स का है। उनकी एक्सपेक्टेशंस इतनी हाई होती हैं बच्चे से, और हो सकता है कि जैसे अभी कृष्णा ने केस बताया कि वो डायरेक्टली ना बोले, लेकिन इनडायरेक्टली बच्चे तक संदेश बिल्कुल क्लियर होता है, स्पष्ट होता है कि भाई तुम्हें ऐसा परफॉर्म करना है और ये हम तुमसे ऐसी आशा रख रहे हैं। और ये पेरेंट्स रैट रेस में भेज देते हैं। यस, आपको सबसे आगे दौड़ना है। अरे कितना आगे दौड़ना है, तू 7th में, तू 10th का क्यों कर रहा है? तू अगर बच्चा है तो तू बड़ा बोझ कैसे उठाएगा? तो जैसे उस शो में, जो टैलेंट शो बच्चों का होता है ना, उसमें ना वो छोटे बच्चे, स्कूल गोइंग किड्स, हाँ, और वो एनाटॉमी फिजियोलॉजी के चीज़ें बता रहे हैं कि ये आर्टरी यहाँ से ऐसे जाती है, ये वेन यहाँ से जाती है, उसका नाम ये है, उसका ये है। मतलब हम लोग डॉक्टर होके एनाटॉमी फिजियोलॉजी भी अभी हमें उतनी याद नहीं होगी, इतनी डिटेल्स, मतलब कहाँ से कौन सी वेन जा रही है, क्या जा रही है। दिस इज नॉट एन अचीवमेंट। आपके उनके पेरेंट को लगता है कि मेरा बच्चा स्कूल में है, और जो फर्स्ट ईयर MBBS, फर्स्ट ईयर BHMS में जो एनाटॉमी फिजियोलॉजी में बातें होती है, वो इसने रट ली। अरे ये रट के क्या होने वाला है? आप चलो ठीक है, एक हद तक आप मेमोरी को एक्सरसाइज दोगे, थोड़ा बेनिफिट होगा, लेकिन जब एक्सेस में होती है ना, यू विल नॉट कम टू नो कि आपके बच्चे को आप बीमारी में भेज रहे हो। अब ये गड़बड़ियाँ चालू कैसे होती हैं, हाँ, ये समझने की कोशिश करिए। पेरेंट्स को लग रहा है कि वो अचीवमेंट है। अक्सर ये मेरा ऑब्जर्वेशन है कि जहाँ जहाँ पे डोमिनेशन होता है, ऐसा ऑप्रेसिव एनवायरनमेंट होता है, तो ऐसे बच्चे बहुत ही टैलेंटेड होते हैं। मैंने देखा है, क्लास में बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन व्हाट अबाउट द अदर डायमेंशंस ऑफ द लाइफ। एग्जैक्टली। तो ऐसे बच्चे जब बड़े होते हैं तो सोशल स्किल्स उनके अंदर उतने, क्या कहते हैं, अच्छे नहीं होते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे अब्यूज़ और अब्यूज़र की जैसे लैंग्वेज होती है, तो क्या होता है कि जब कोई सामने वाला, समझो उसका हस्बैंड हुआ या समझो उसकी वाइफ हुई,
या समझो उसका बॉस हुआ, उसको इस लेवल पे ट्रेन ही नहीं किया गया कि भाई ये एक लिमिट होती है, इसके आगे आपको रेबेल करना है, नहीं तो सामने वाला आपको मार के खा जाएगा। ठीक है ना। तो ऐसे लोग जब, ऐसे बच्चे जब वो बड़े होते हैं इस लेवल पे, जब वो डेवलपमेंट नहीं होता है उनका, तो आगे चल के मैरिजेस में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। वो मतलब उसके अंदर कोई पैथोलॉजी चालू हो रही है। दैट्स व्हाट वी सी इन आवर क्लिनिक्स। वो हम लोग को मिलता है कि पहले हिस्ट्री डोमिनेशन की रही है और इसका बिहेवियर इतना सॉफ्ट, जेंटल, यील्डिंग, इतना अच्छा वाला बिहेवियर है। जहाँ पर ऑपरेशन हो रहा है, जहाँ पर ज़्यादती हो रही, वहाँ पर भी इतना माइल्ड रिएक्शन दे रहा है, तो लगता है कि यहाँ पे पैथोलॉजी चालू हुई है। तो ये आलोक की बात सुन के मुझे एक केस याद आई। मतलब उनकी पूरी फैमिली मेरे पहचान की है, माँ बाप डॉक्टर है और दोनों बच्चों को भी डॉक्टर बनाना है करके। अभी जो बड़ी दीदी है वो तो बिंदास किया जितना मार्क मिला कर दिया, लेकिन जो छोटा लड़का था वो कार्सिनोसिन। अभी देखो वो 12th में आया, जिस स्कूल में था साला फर्स्ट आ गया, बैनर लग गया उसका, इतना मार्क निकाल दिया। अब हुआ क्या, वो 12th में था, वो उसको पढ़ाई करने का था कि भैया फोकस तुम्हें रखना है, देखो मैं तुमको अभी मेडिकल में जाना है तो 90 के ऊपर इतना सब, और वो पूरा जी जान लगा के रहा। बीच में क्या हो गया कि उसकी पढ़ाई नहीं हो रही, बड़ा वो परेशान हुआ। अभी 12th में है, मतलब तो 18 साल की उम्र है बराबर। वो मेरे पास है, मैंने सबको बाहर निकाल दिया, बोला तुम जाओ। और मैंने उससे इससे तो बहुत देर पूछने के बाद में रो के वो बोला कि हो यूँ रहा है कि मतलब जो लड़की दिखती है कहीं पर, क्या कोई अच्छी लड़की दिखी तो मुझे गंदे गंदे ख्याल आते हैं। और फिर मैं बोला अरे यार 12वीं है, इस उम्र में अगर ये ख्याल नहीं आएंगे कब आएंगे? बिल्कुल। अरे ये चाहिए यार। हाँ ये अच्छा होना चाहिए, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है। मैं बोला बेटा अरे ये नॉर्मल है, इसमें कौन सी बुरी बात है, सबको आते हैं, ये उम्र ही वैसी है, इस उम्र में हार्मोन्स वैसे होते हैं, आपको वैसे ख्याल, कुछ ख्याल आपको अच्छी लगना कोई लड़की, सही बात है, गलत क्या है उसमें? लेकिन बोलते नहीं ये गंदा होता है, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए, मेरे दिमाग में क्यों आ रहा है ये मतलब देखो हमें तो जो पेरेंटल ट्रेनिंग रही होगी। हाँ अब जाके फिर मैंने उसको कार्सिनोसिन दिया तो उसके अंदर का जो द्वंद्व था वो सेटल हुआ भाई, ये अच्छे से पढ़ाई कर सका और मार्क अच्छे से ला पाया। अभी एक ये चीज़ समझने की कोशिश करिए, इसका एक मेन रूब्रिक है कार्सिनोसिन का, नेचर लव्स। ठीक है ना। प्रकृति को समझने की कोशिश करते हैं और इसको प्रकृति से इतना क्यों प्यार है, क्योंकि कार्सिनोसिन एक ऐसी दवा है जिसको ऑपरेशन मिलता है, उसको एब्यूज़ मिलता है, उसको गालियाँ मिलती हैं, उसको डोमिनेशन मिलता है और इसका रिएक्शन माइल्ड होता है। तो इसको शांति कहाँ मिलेगी? इसको शांति नेचर में जाके मिलेगी। नेचर में क्या मिलता है? नेचर तो आपको हमेशा देती है ना, तो वहाँ पर जा कर के पहाड़, पर्वत, पेड़, पौधे लगाना, पौधों को पानी देना, उसको ये सारी चीज़ें, एनिमल्स, ये सारी चीज़ें पसंद आती है, क्योंकि उनसे डोमिनेशन इसको नहीं मिलता है, उनसे इनको एक तरीके का कंफर्ट मिलता है। एक तो मतलब ये हो गया। दूसरा मतलब ये हो गया कि इनके नेचर में भी नेचर प्रकृति जैसी चीज़ें होती हैं। कैसा? बस देते रहो। आप पृथ्वी पर कितने सारे अत्याचार कर चुके हैं, आपने पेड़ तोड़ दिए, नदियां नष्ट कर दी, लेकिन फिर भी ये पृथ्वी, ये निसर्ग आपको हमेशा देता रहता है। ये कार्सिनोसिन की फितरत। कुल्हाड़ी से पेड़ काटा, लेकिन पेड़ जो आएगा वो आपको फिर से आम देगा। आप कुछ भी करो, उसको पानी दो नहीं दो, अगर आपके आंगन में वो पेड़ है तो वो आपको भर भर के देगा ही देगा, हर रूप में देगा। मतलब उससे पत्तों से वो छाव देगा, वो लकड़े देगा, वो पत्तियां देगा, सब ईंधन देगा आपको, सब। ये जो कार्सिनोसिन की ना जो फितरत होती है ना, वो दूसरों को प्लीज करने वाली होती है। प्लीजिंग दूसरों को प्लीज अदर्स, प्लीज करो इतना। और सबसे इम्पोर्टेंट, उसको अच्छा क्या लगता है? सैक्रिफाइस करना अच्छा लगता है। मतलब ही इज अ मार्टिर यानी कि हुतात्मा। मार्टिर का एक केस बताएंगे, उसके पहले फिर से ये चीज़ समझने की कोशिश करिए। मेटाफोरिकल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है कि ये मुझे डोमिनेट कर रहा है ना, और मैं बड़े प्यार से हाँ पापा, हाँ बिल्कुल करूँगा, पढ़ाई भी करूँगा, झाड़ू पोछा भी लगाऊंगा, सारी चीज़ें करूँगा। क्यों? क्योंकि पापा आकर के मम्मी को मारता है और मुझे भी डांट लगाता है। तो ऐसा कुछ करो जिससे पापा मम्मी को ना डांटे, घर में हार्मनी बनी रहे, क्योंकि उसको ऑपरेशन और डोमिनेशन से भर चुका है उसका मन।
उसको नहीं चाहिए, तो उस चीज़ को न्यूट्रलाइज करने के लिए वो अपना सेक्रीफाइस करता है, छोटी सी एज में भी मैच्योर हो जाता है, क्योंकि जब तक आप मैच्योर नहीं होगे तब तक आप अपने भाई की मदद कैसे करोगे जो आपका जूनियर है। मम्मी चली गई, 5.5-6 साल का बच्चा 2.5 साल के अपने भाई को केयर करता है, कैसे हो सकता है? उसको दूध पिलाता है, उसके लिए दूध गर्म करता है, मैगी बनाता है, उसकी ये सब काम ये करते सब हैं। करता है, लेकिन हाइट पता है, एक मेरे पास केस था जिसमें वो माँ बता रही सर ये बड़ा वाला है ना बिल्कुल जिद नहीं करता है, कुछ नहीं चाहिए इसको सर, लेकिन बहुत केयर लेता है छोटे वाले की, बहुत केयर लेता है। सर ये देखो दिखाओ, गला दिखाओ, सर ये देखो, ये नाखून देखो कैसे मारा है वो छोटे वाले ने, ये छोटा वाला उसको काटता है, मारता है, नाखून लगाता है। तो मैंने बोला तो ये तुम क्या करते हो फिर? तो वो स्माइल दिया ऐसे। तो माँ ने बताया सर नहीं ये तो बहुत अच्छा है सर, ये उसको मारता है ना, ये फिर भी उसके लिए ना कुछ भी रहेगा ना, चॉकलेट, अगर वो बच्चा नहीं है छोटा तो ये बोलेगा नहीं मम्मा उसके लिए रखो, उसको पहले रखो फिर मुझे एक दे दो। तो ये क्या होता है ना, कार्सिनोसिन की ये ना, दिस बिकम्स क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल, मतलब इसका सर्वाइवल, बेसिस ऑफ सर्वाइवल, मतलब कैसा, इस चीज़ पे उसको लगता है कि मेरा सर्वाइवल इसी पे निर्धारित है। मतलब क्या कि पेरेंट्स को लगना चाहिए कि मैं कितना अच्छा हूँ, मतलब मैं कितना सैक्रिफाइस कर रहा हूँ। तो जहाँ पे उसने छोटे बच्चे को मारना चाहिए ना, अगर वो नाखून लगा रहा है, काट रहा है, तो एटलीस्ट एक लगा के तो दे। तो ये उल्टा करेगा, ये क्या करेगा, और कुछ अच्छी चीज करेगा उसके लिए, और पेरेंट्स तो खुश। और यही फिनोमेना पूरी ज़िंदगी में जब चलेगा आगे, तो सोचिए कितने सारे उसको अब्यूज़र्स मिलेंगे रास्ते में, और वो क्या करता रहेगा, यही रिफ्लेक्स उसका बन जाएगा। देखो, और वहीं से पैथोलॉजी चालू हो जाएगी। मैं एक केस बताता हूँ। एक लेडी थी जो अच्छे पोस्ट पर थी, मल्टीनेशनल कंपनी, और वो इंडिया के वो 4 डिवीज़न होते हैं, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो वैसे एक डिवीज़न इसके पास था, और ऑल इंडिया हेड जो था उसका बॉस, उसने उसको बोला कि भैया तुम्हें मेरे मतलब सेक्सुअल फेवर्स देने पड़ेंगे, तो ही बहुत कॉमन है, बहुत कॉमन है ये आपको ऐसे बहुत सारे केस मिलते हैं कि भैया ऐसे करोगे तो ही बनेगा। तो ये बोली सॉरी बॉस, वैसे नहीं हो सकता, मैं उस तरह की औरत नहीं हूँ। वो बोला ठीक है तुम्हारी इच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं। और उसने जो उसको तंग करना कुछ शुरू किया कि रात के 9 बजे मेरे को इतने मेल्स है, इतने सब डॉक्यूमेंट्स है, मुझे आज का टाइप करके कल सुबह चाहिए। ये रात भर बैठ के सब टाइप करके, लेटर्स टाइप करके, सब करके उसको भेजती थी। भेज भी दिया, दूसरे दिन इधर फुल स्टॉप नहीं लगाया, ये क्या लेटर बनाया, बकवास है, सब वापस करो, सब फिर से बनाओ। ये फिर से रात भर करके, अब हर एक कॉमा कहाँ, फुल स्टॉप कहाँ, पूरा बोले मेरे को एक एक कॉमा, एक एक फुल स्टॉप के लिए रुलाया उसने। लेकिन मैं भी ऐसी थी कि उसके बातों में तो आने वाली नहीं थी, उसको फेवर्स तो नहीं देने वाली थी, लेकिन मैं भी ऐसा काम करूंगी कि उसको कहीं पर उंगली रखने की कहीं चांस नहीं दूंगी। एक फुल स्टॉप मैं बार बार हर लेटर 4-4 बार चेक करती थी। ऐसा करके इतने सारे लेटर्स पूरी रात जाग के उसको देती थी सुबह, और वो देखता था। और फिर भी अप्रेजल के टाइम में कुछ नहीं, इसका कोई खास तो है नहीं। ऐसे बोले कितने 2 सालों से चल रहा है, मेरे को अप्रेजल नहीं है, मेरे को इंक्रीमेंट नहीं है, लेकिन मेरी भी जिद है कि ये कभी हारेगा। देखो ये जो है ना कार्सिनोसिन की, ये जो कैरेक्टरिस्टिक बिहेवियर है ना, हर डायमेंशन पे आपको मिलेगा। हाई स्पिरिटेड में है ना कार्सिनोसिन, हाई स्पिरिटेड मतलब क्या है ना, सामने वाला डोमिनेट कर रहा है तो ये उसके साथ फाइट नहीं करेगा, ये सैक्रिफाइस करके उसका भी दिल जीतेगा। मतलब सैक्रिफाइस करके दिल जीतना होता है ना, ये कार्सिनोसिन की फितरत होती है, ये उसका बिहेवियर पैटर्न होता है। जैसे बच्चा काट रहा है, नाखून मार रहा है, तो उसको मारना नहीं है, उसको रिटर्न उल्टा उसमें भी उसको सैक्रिफाइस करके उसका दिल जीतने की, या फिर पेरेंट्स का दिल जीतने की कोशिश करनी है। तो ये अलग बिहेवियर है, एक यूनिक बिहेवियर है। जैसे आपने अगर सागर मूवी देखी है, उसमें कमल हसन जो है ना, उसको सब पता चलता है कि यार जो डिम्पल कपाड़िया है वो ऋषि कपूर के साथ है, उसको पता चलता है ना। और वो डिम्पल कपाड़िया जब आती है तब वो हंस के जिस तरीके से उससे डील करता है ना, मतलब क्या होता है, खुद की स्पिरिट ऊपर करता है। जब भी तकलीफ होती है, परेशानी आती है, थ्रेट आती है, कोई डोमिनेट करता है, तो ये कार्सिनो अलग तरीके से बिहेव करता है। वो सीन अभी भी मुझे याद है। ऐसा पानी का पिंप, ऐसा बैरल भरा रहता है और उसके आंखों में आंसू आते हैं, तो बोले
अरे क्या तुम रो रहे, तो वो मुंह धो लेता, बोलता हंसते हंसते आंसू निकल आए। मुझे वो डायलॉग, मतलब वो सीन अभी भी याद है, खतरनाक एक्टिंग करी। और उसमें त्याग दिया। हाँ, ठीक है ना, एंड में त्यागना भी नहीं कहेंगे, सेक्रीफाइस का क्या होगा मीनिंग। तो एक डिल्यूजन बीइंग अ मार्टियर का एक केस मैं बताता हूँ आपको। एक ऐसा केस, मतलब सुन के आप भी हिल जाओगे क्या, मैं क्योंकि मैं तो सामने इस मूवी में भी वही होता है ना, एंड में जब वो विलन जो गोली मार देता है उसको शूट करता है, तो ये बीच में आता है। हाँ। मतलब उन दोनों के चक्कर में, मतलब वो दोनों ठीक रहे इसलिए खुद शहीद हो जाता है, खुद शहीद होता है, खुद का प्यार शहीद कर देता है। मार्टियर इज शहीद होना। कैसे शहीद हुआ, तो ये मेरे सामने एक कपल बैठा हुआ था, तो दोनों की बन नहीं रही थी आपस में। इसको यूटीआई का इशू था और कुछ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ भी हुआ था इसको। और इसको जो हुआ था सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़, इसके हस्बैंड की वजह से हुआ था, क्योंकि हस्बैंड का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था। तो ये मैडम को पता चला, तो मैडम ने पहला उनके अंदर प्रश्न क्या आया कि मुझसे कहाँ गलती हो गई। गलती फिर मुझसे ही होता है क्या है, समझे ना, मुझसे कहाँ गलती हो गई कि मेरा हस्बैंड मुझसे खुश नहीं है और दूसरी औरत के पास में जा। देखो ये केस में उसके हस्बैंड की प्रॉब्लम होनी चाहिए ना, तो उसको ब्लेम करना चाहिए ना। और ये क्या बोल रही है, सारा मुझसे कुछ गलती तो नहीं हुआ, मुझसे क्या गलती हो गई, ये कहाँ से सवाल आता है। और अभी ये कहानी समाप्त नहीं हुई है, अभी मेन झटका बाकी है। इन्होंने क्या किया, मैडम ने, पेशेंट जो हैं सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज इससे मिला है, हस्बैंड से मिला है, और इन्होंने कहा कि अगर आप उस लड़की से खुश हो तो आप उससे शादी क्यों नहीं कर लेते। मतलब तो अंदर से तो मैं हिल गया था पूरा, लेकिन फिर भी यू हैव टू शो कि यस आई अंडरस्टैंड यू। ये कैसा हो सकता है यार कि मतलब इस तरीके के भी लोग हो सकते। किस मिट्टी से बना है, किस मिट्टी से, मुझे लगता है वो जो होता है ना, कहाँ से पद्म भूषण, पद्म जो होता है ना, पद्मश्री, पद्म भूषण, वो सारे इनको ही देने चाहिए। अभी और सुनो, उसके आगे क्या हुआ। इन्होंने क्या किया कि अब अगर ये उससे शादी करेंगे तो डिवोर्स होना तो तय है, डिवोर्स के बिना शादी नहीं कर सकते। तो इन्होंने कहा कि हम लोग डिवोर्स ले लेते हैं और मैं तुम्हारे जो डिवोर्स के जो पेपर्स हैं लॉयर से मिल करके मैं तैयार कर देती हूँ। इन्होंने मैडम ने अपने भी तैयार किए, उसके भी तैयार किए, और लॉयर तक बात भी पहुँच गए, डिवोर्स के लिए बात भी होने जा रही थी। तब इनके हस्बैंड को ये समझ में आया, जिससे इनकी गर्लफ्रेंड के साथ में रिलेशन था उसका और भी किसी के साथ में था, तभी तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हुआ। कर्मा है भैया। तब इनको लौट के बुद्धू घर को आए, तब उनको लगा कि यही प्राण प्यारी जो है हमारी यही हमारी सबसे बेस्ट औरत है, इस भगवान ने जो इस दुनिया में दी है। उनको अपनी गलती का एहसास हुआ, तब जा कर के डिवोर्स की बात बनी। तब भी ये पूछ रही थी, आपने डिसीजन ले लिया है ना कि आप मेरे साथ ही रहना चाहते हो। मतलब इस कदर अपने आप को मार्टियर बनाना, इस कदर अपने आप को शहीद करना कि खुद का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। बिल्कुल, ये हम मार्टियर के लिए, मतलब ये आप कंफर्मेटरी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि खुद की चीज़ें दे देता है क्या। अगर भाई है, बहन है, तो खुद की चीज़ें दे देता है क्या। अगर एक ही चॉकलेट है तो वो बोलता है कि हाँ ठीक है तू ले, पहले उसको फिर मुझे। तो ये सिर्फ रिलेशनशिप, अभी इसको आप देखेंगे, कोविड अगर किसी को हुआ है, वो पड़ी हुई हैं बिस्तर पे, चलने की ताकत नहीं, लेकिन फिर भी किचन का काम करेंगे, बच्चे को खाना देना है, हस्बैंड को तो कुछ नहीं हुआ, मम्मी पापा गांव में, अरे उनको तो कुछ नहीं हुआ, चल रहा है। तो खुद की हालत ख़राब है और दूसरे के बारे में एंग्जाइटी, दूसरे के बारे में केयर, दूसरे के बारे में लव, और घर की चीज़ें भी, अरे आराम करो यार तुम बीमार हो, लेकिन नहीं फिर भी करना है। मतलब ये हमेशा ना कम एज में ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना। मतलब बहुत सारे केसेस में आपको मिलेगा कि उसके पेरेंट्स की जल्दी डेथ हो गई है और ये बच्चे ने कम एज में काम करना चालू किया, न्यूज़पेपर बांटना, दूध बांटना, छोटे मोटे काम करना, नाइट कॉलेज में पढ़ना, दिन भर काम करना, नाइट कॉलेज में पढ़ना, अपने छोटे भाई छोटे बहन को पढ़ाना, उनको अच्छे कॉलेज में डालना और खुद उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, और खुद पीछे रह जाते हैं, खुद की पढ़ाई नहीं कर पाते कंप्लीट, लेकिन कुर्बान कर देते, शहीद कर देते। और ऐसा नहीं कि पढ़ाई में अगर अपने आप को कुर्बान दिया तो अकल नहीं है। सुपर इंटेलिजेंट पीपल, थोड़ा सा भी उनके लिए काफ़ी है, एक मिनट के लिए कोई चीज़ देख ली, रिमेंबर हो गया। तो चिल्ड्रन आर एक्सट्रीमली टैलेंटेड, दे आर वेरी आर्टिस्टिक। मतलब
कई कई बार बच्चों से कंफर्मेटरी में क्वेश्चन करता हूँ उनकी मदर से, इसकी आर्ट कैसी है? अरे डॉक्टर साहब आर्ट तो उसकी बहुत अच्छी है। इसकी ड्राइंग देखोगे तो पागल हो तो जाओगे। आपको ऐसा लगेगा कि अरे किसी बड़े ने बनाई है। और सारे स्टडीज के साथ साथ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में भी आगे रहते हैं, क्योंकि इनको प्लीज करना है दूसरों को, क्योंकि उनका सर्वाइवल उसके ऊपर डिपेंडेंट तो है। आर्ट सिर्फ ड्राइंग नहीं है, आर्ट सिंगिंग भी हो सकता है, सिंगिंग है, आर्ट डांस है। कला भी हो सकती है। और आर्ट अक्सर आपको कार्सिनोसिन की जो लेडीज हैं, मैं उनसे पूछता हूँ उनके हस्बैंड से या उनके बच्चों से कि मम्मी का टेस्ट कैसा है, तो बताते हैं कि सर मम्मी का टेस्ट ऐसा है कि उन्होंने इंटीरियर डिजाइनिंग का कोर्स नहीं किया है, लेकिन फिर भी सब लोग पूछने आते हैं इनसे कि दीवार का कलर, चादर का कलर, बिस्तर का, किस तरीके से कमरे में चीजें होनी चाहिए, क्योंकि नेचर है ना, नेचर तो हमेशा ब्यूटीफुल ही होगी ना। बिल्कुल। तो इनको ब्यूटी का सेंस बहुत होता है, आर्ट बहुत अच्छी होती है, दे आर एक्सट्रीमली टैलेंटेड। आप देखो नेचर पसंद है तो आजकल के बच्चे हैं जिनको कुरकुरे चाहिए, जिनको चाइनीज चाहिए, जिनको जंक फूड चाहिए, लेकिन ये कार्सिनोसिन बच्चे हैं वो बोलते हैं कि नहीं रोटी सब्जी ही पसंद है, मुझे वो सब वो चाइनीज बीनीज वो मुझे पसंद नहीं है, मुझे सब्जी पसंद है, पसंद सब मेथी की है। सब्जी पसंद है। पसंद सब है, लेकिन अपनी डिजायर्स को सप्रेस करता है। क्यों? जिससे कि मम्मी बोले वाह बेटा वाह। ये बेटा होता है ऐसा। लॉन्गिंग फॉर गुड ओपिनियन ऑफ अदर्स, मतलब दो लोग उनके बारे में अच्छा ही ओपिनियन रखे, ये इस पे मतलब ये सबसे बड़ी चीज होती है कार्सिनोसिन। एक ऐसा बच्चा जो हमेशा ऐसे हाथ उठाता है कुछ बोलने के लिए, बाकी सारे भड़बड़ा के बोल रहे हैं, सारे बच्चे तो बच्चे होते हैं ना, कोई लिमिट नहीं, कोई कंट्रोल नहीं, कोई मर्यादा नहीं, वो बच्चा है। लेकिन इसके अंदर मर्यादा, इसके अंदर पोलाइटनेस, ये सारी चीजें कूट कूट के भरी, तो पहले ऐसे हाथ उठाएगा बोलने के पहले, क्लास में एक अच्छी स्माइल होगी एक अच्छी और अच्छा प्रेजेंटेशन होगा, आपके क्लिनिक में आपको अच्छा लगेगा इन लोगों से बात करते हुए ना, बहुत अच्छा महसूस। मुद्दे की बात है कि आप में से कई सारे व्यूअर्स ऐसे होंगे जो कि लेमैन भी है, तो लगता है यार लोग कभी डिजीज की बात ही नहीं करते हैं। देखिए इस तरीके की पर्सनालिटी, इस तरीके का थॉट प्रोसेस, इस तरीके का सबकॉन्शियस माइंड, इस तरीके के पर्सन अगर आपके सामने आते हैं तो वो चाहे उनको कैंसर हो, चाहे उनको सोरियासिस हो, चाहे उनको रिंग वर्म हो, चाहे उनको अर्थराइटिस हो, चाहे उनको अस्थमा हो, चाहे उनको एलर्जिक राइनाइटिस हो, कुछ भी हो, आप उनको ये दवा प्रिस्क्राइब कर सकते हैं सक्सेसफुली, ना कि उल्टा। क्योंकि यही चीजें जो है ना, ये स्ट्रेस है ना, ये डोमिनेशन, ये ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये डिजीज का कारण है। ये चीजें जो है ना, ये उनकी एनर्जी एग्जॉस्ट करती है, जिसकी वजह से आप बोल सकते हैं कि उनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है। इम्यून सिस्टम जो बॉडी की इनबिल्ट मैकेनिज्म है डिजीजेस को दूर रखने का, उस मैकेनिज्म डिस्टर्ब हो जाती है, तो हमारी दवाइयाँ क्या करती है, उसको रिस्टोर करती है, तो बॉडी अपने आप बीमारियों को दूर रखती है, एनर्जी बैलेंस रखती है। इसमें एक चीज और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये तो एक डिजीज प्रोडक्ट से आती है कार्सिनोसिन, क्योंकि बहुत सारे लोग इंटरनेट पे जाके पढ़ेंगे अभी, तो फिर उसके बाद बहुत सारे लोग डर जाएंगे, अरे ऐसा कैसे दे सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। होम्योपैथिक मेडिसिन आर कम्प्लीटली सेफ, क्योंकि वो इस कदर डाइल्यूट करी जाती है कि उसमें डिजीज प्रोडक्ट बचता ही नहीं है। ठीक है, तो एनर्जी उस पर्टिकुलर सब्सटेंस की उसमें रहती है, तो वो कम्प्लीटली हार्मलेस है। देयर इज नो साइड इफेक्ट फ्रॉम एनी होम्योपैथिक मेडिसिन जब वो डाइल्यूटेड फॉर्म में दी जाती है। डेफिनेटली इट शुड बी टेकन, किसी एक एक्सपर्ट की एडवाइस के बिना होम्योपैथिक मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए, लेकिन अगर ली भी जाती है तो उनका कोई ऐसा कोई मेजर साइड इफेक्ट नहीं, कुछ भी साइड इफेक्ट। जब ये मेडिसिन आप देते हो ना पेशेंट को, तो उसकी बीमारियां तो ठीक होगी, लेकिन ये बच्चा जो है ना, वो थोड़ा सा मस्ती करने लगेगा, क्योंकि वो मॉडरेशन में आ जाएगा, बैलेंस होगा। जो एक्सेसिव है ना, वो एक्सेस कम हो जाएगा ना, तो वो फिर पेरेंट्स बताएंगे सर अभी थोड़ा जिद करने लगा है, अभी थोड़ा सेल्फिश हुआ है, अभी थोड़ा खुद के बारे में सोचने लगा है। तो ये है, इस कदर तक काम करती है, Yes. डिजीज तो ठीक होना ही है। तो कैसा है कार्सिनोसिन और बहुत सारा देखने जाए तो पूरा दिन कम पड़ सकता है, और भी बहुत सारी शेड्स हैं उसकी, और भी बहुत सारे फैसेट्स जैसे फास्टिडियस नक्सोमिका भी है, कार्सिनोसिन भी फास्टिडियस है, बहुत फास्टिडियस है। अगर उसको दवा देंगे ना आप, तो जो दवा सुबह लेनी है वो सुबह ही लेनी है, शाम को लेनी है। चीजें जगह पे होनी चाहिए, अच्छा दिखना चाहिए, चकाचौंध होना चाहिए। क्यों? क्योंकि दूसरों को प्लीज करना है। नक्सोमिका का अलग डायमेंशन है, आप नक्सोमिका का वीडियो देखो, बिल्कुल ऐसी एनर्जी लेकर के मैग्नीव आएगा, जैसा पिछली बार हम लोगों ने बोला था, स्वीट सॉफ्ट यील्डिंग, लेकिन वो अपने आप को अनाथ फील करता है। ब्रायनिया में फियर सफरिंग है, तो कार्सिनोसिन में भी फियर सफरिंग है, बहुत डरता है बीमारियों को, लेकिन
डर के मतलब सफरिंग को डरता है, बीमारी से नहीं, बीमारी में खुद को उठाता है वो, लेकिन जो तकलीफ होती है ना उससे डरता है, इसलिए आपको वो डर डर के पूछेगा, आपको बोलेगा सर इसका तकलीफ तो नहीं होगा ना सर अगर ये डोज, ये सारी चीजें कार्सिनोसिन में होगी। ये सारी चीजें वीडियो में दिखा सकते हैं, सेमिनार में दिखा सकते हैं, यहाँ पर बता पाना तो और भी बहुत सारी चीजें ऐसा है ना, मैं बोलता हूँ ना सबसे ज्यादा रेमेडी जो नजदीक आती है वो है पल्सेटिला। वाह, पल्सेटिला हमेशा कंफ्यूज होता है कि मैं कार्सिनोसिन देता हूँ, कार्सिनोसिन देता हूँ, फिर बाद में पूछता हूँ अपना चॉकलेट ये, बोले नहीं सर चॉकलेट वो दूसरे को नहीं देगी, वो तो लड़ती है, छोटे भाई का भी खा जाती है। बोला अरे यार ये कार्सिनोसिन नहीं है, पल्सेटिला है। मतलब पल्सेटिला हमेशा खुद को कार्सिनोसिन इग्नेशिया के जैसा प्रेजेंट करती है, हाँ। अंदर से नहीं होती, इसलिए ना आपको ना उसके एक्शन देखनी है। मतलब इवन फास्फोरस अपने आप को बहुत अच्छा प्रेजेंट करता है, मैं कितना हेल्प करता हूँ दूसरों को, कितना अच्छे से सबके लिए रहता हूँ, बलिदान कर दिया मैंने। ये बताएगा फास्फोरस, खुद बताएगा। कार्सिनोसिन खुद नहीं बताएगा, कार्सिनोसिन के रिलेटिव बताएंगे, क्योंकि कार्सिनोसिन एक्शन में वैसे होता है। कार्सिनोसिन सच में बलिदान देता है और किसी को बताएगा भी नहीं, बहुत कम बार ऐसे होगा, वो प्लीजिंग करता है लेकिन वो लिटरली वो चीज करेगा, मतलब वो हमेशा कुर्बानी देगा। फास्फोरस बिल्कुल नहीं देगा लेकिन बताएगा। हाँ। तो ऐसे बहुत सारे नेगेटिव शेड्स कार्सिनोसिन के भी हैं, लेकिन आप बताने जाएंगे तो पूरा दिन जाएगा उसमें। तो होली का मजा लेते हैं, हाँ। क्योंकि अभी होली खेलने जाना है हमको, और हम आज सुबह वीडियो बना रहे हैं और मेरी बीवी और बच्चे इंतजार कर रहे हैं, हाँ। इसके भी और इसके भी। मेरे कान में किसने तो कलर डाल दिया? मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं पल्सेटिला हूँ, और मैं बता रहा हूँ कि मैं कितना सेक्रीफाइस कर रहा हूँ। ठीक है, चलो अभी सब जगह थोड़ा थोड़ा सा कलर लगा के वीडियो बनाए, आप पूरी तरह कलर में घुस जाते हैं और होली मनाते हैं। आप सबको होली की शुभकामनाएं। याद रखिए 3 अप्रैल गुजरात में મળીને ધમાલ કરી નાખો અને જલસો કરી નાખે। आ रहा है मेरे को गुजराती आ रहा है। दिल दोस्ती होने तक। दिल दोस्ती दोस्ती हो गया। बाय बाय। बाय बाय।